छींक पे छींक, छींक पे छींक और छींक पे छींक। मैं कब से तुझे छींकते हुए सुन रहा हूँ भाई। तू ठीक तो है ना? यार आजकल सांस लेने में थोड़ी दिक्कत हो रही है और खांसी के साथ सीटी जैसी आवाज आ रही है। ठंडी चीजें खाई थी क्या? हाँ, ऐसा पॉसिबल है क्योंकि कुछ दिनों से मौसम बदल रहा है और ठंडी चीजें भी खा ली थी। क्या आपने कभी अपने सीने में भारीपन महसूस किया है, जैसे गहरी सांस लेने में मुश्किल हो रही हो? ऐसा महसूस होता है जैसे आपको सांस नहीं आ रही है और ये काफी तकलीफदेह भी हो सकता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ घरेलू नुस्खों से आप छींक से निजात पा सकते हैं। भाप लीजिए। भाप लेना आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। भाप आपके नाक के एयरवेज को खोलती है, जलन को कम करती है और सांस लेना आसान बनाती है। 10 मिनट तक भाप लेने से नाक का बलगम कम हो जाता है, जिसकी वजह से छींक भी काफी हद तक कम हो जाती है। आप इसे मजीद मुअस्सिर बनाने के लिए पानी में नीलगिरी का तेल भी डाल सकते हैं। शहद को गर्म पानी में डालकर पिएं। शहद आपके गले को सर्दियों में सुकून देने के लिए एक पावर हाउस की तरह काम करता है। शहद में एंटी इन्फ्लेमेटरी खुसूसियात होती हैं, जो आपकी नाक के एयरवेज और गले में जलन को कम करता है। शहद को गर्म पानी में मिलाकर पीने से छींक और गले की खराश में राहत मिलती है। अदरक की चाय। अदरक की गर्मी आपकी नाक के एयरवेज खोल देती है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है और छींक भी कम हो जाती है। अदरक की एंटी इन्फ्लेमेटरी खुसूसियात छींक और दमा के अलामात को कम करने में मदद देती हैं। अगली बार जब आपको सीने में भारीपन महसूस हो तो अदरक की चाय जरूर आजमाएं। लहसुन सिर्फ खाने का जायका बढ़ाने के लिए नहीं है, बल्कि ये आपके फेफड़ों के लिए भी मुफीद है। लहसुन जिस्म के एयर फ्लो को बेहतर बनाता है और गले की जलन को भी कम करता है। आप इसे अपने खाने में शामिल कर सकते हैं या फिर इसकी चाय बनाकर भी पी सकते हैं। गहरी सांस लें। ये तरीका अगरचे सिंपल लगे, लेकिन गहरी सांस लेना छींक पर काफी असर डाल सकता है। गहरी सांस लेने की एक्सरसाइज फेफड़ों की सलाहियत को बढ़ाती है और छींक को भी कम करती है। बस 10 मिनट की आहिस्ता गहरी सांसें लेने से भी काफी फर्क पड़ता है। तो फिर छींक के बढ़ने का इंतजार क्यों करें? इन घरेलू नुस्खों को आजमाएं, सांस लेना आसान बनाएं कुदरती तौर पर।